गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग। सो टुडे वी आर गोइंग टू बिगिन विद द सब्सिडियरी बुक्स। वी हैव ऑलरेडी कंप्लीटेड प्रिपरेशन ऑफ जर्नल, देन प्रिपरेशन ऑफ द लेजर अकाउंट्स। नाउ वी आर शिफ्टिंग टुवर्ड्स प्रिपरेशन ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ सब्सिडियरी बुक्स। Now, those business organizations which are very large and those who are having the large number of transactions, they divide the journal into different parts and they are known as subsidiary books. So, large organizations, big companies having numerous transactions on a daily basis, they prepare subsidiary books. Here on the screen, you can see in the subsidiary books, basically 8 types of books are prepared. You can see subsidiary book include cash book, purchase book, sales book, purchase return book, sales return book, bills receivable book, bills payable book, and journal proper. So it is nothing new, but it is only division of a journal into different books. Journal is prepared by those organizations which are having the least number of transactions and whose business is small. But when the business expands, number of transactions on a daily basis also increases. So to record similar type of transactions, subsidiary books are prepared. तो जो छोटे business होंगे वो journal बनाएंगे, और जिस business में बहुत सारे transactions होते रहेंगे similar nature के, so they are preparing subsidiary books. So subsidiary books refer to book meant for specific transactions of similar nature, like purchase, sales, cash, etc. Subsidiary books are also known as special journal or day book. In subsidiary books, we prepare different types of book. Actually, it is journal only, but the journal is subdivided into different books. So one of the important book prepared in the subsidiary book is cash book. In cash book, they record only and only the cash transactions, means those transactions which are with bank, those transactions in which cash paid or cash received or check issued, they are recorded in the cash book. Only the cash transactions are recorded in cash book. For recording the credit purchase of goods, they prepare purchase book. In the purchase book, only and only the credit purchase of goods are recorded. For cash purchase, they will record in the cash book. But for credit purchase, they have prepared a separate book which is known as a purchase book. तो अगर आपको cash purchase दिया हुआ है तो आपको cash book में लिखना है, और अगर आपको क्रेडिट परचेस दिया है तो आपको परचेस बुक में लिखना है। उसी तरीके से सेल्स बुक, इन द सेल्स बुक क्रेडिट सेल्स ऑफ गुड्स आर रिकॉर्डेड। अगर गुड्स को उधार बेचा हुआ है तो वो सेल्स बुक में जाएगा, पर अगर कैश सेल्स हुआ है, कैश में सेल हुआ है, तो वो कैश बुक में रहेगा। मतलब कोई भी ट्रांजेक्शन जो कैश में होगा, कैश परचेस है या कैश सेल्स है, या तो कोई एक्सपेंसेस आपने कैश से पे किया है या तो चेक से पे किया है, या तो आपको कोई इनकम हुई है जो कैश में हुई है या तो चेक से हुई है, तो कैश बुक में जाएगी। उसके अलावा जो भी क्रेडिट ट्रांजेक्शन हो गए, जैसे कि क्रेडिट परचेस है तो परचेस बुक में जाएगा, क्रेडिट सेल्स है तो सेल्स बुक में जाएगा, बाकी के सारे कैश वाले ट्रांजेक्शन कैश बुक में लिखे जाएंगे। अब बहुत बार हम जब गुड्स खरीदते हैं तो गुड्स सैंपल के मुताबिक नहीं होता है या तो डिफेक्टिव होता है, तो हम क्या करते हैं, परचेस किया हुआ गुड्स वापस भेज देते हैं। तो उसको रिकॉर्ड करने के लिए एक अलग से बुक बनेगा जिसका नाम है परचेस रिटर्न बुक। उसी तरीके से सेल्स रिटर्न बुक, हमने हमारे कस्टमर्स को गुड्स सेल किया है, पर अगर गुड्स डिफेक्टिव है या तो उन्होंने जिस तरीके से मांगा था उस तरीके से गुड्स नहीं है, तो वो लोग वापस करेंगे। तो सेल किया हुआ गुड्स वापस अगर आता है तो उसको हमें सेल्स रिटर्न बुक में रिकॉर्ड करना है। दूसरा बात है कि क्रेडिट ट्रांजेक्शन जब होते हैं तो एक डॉक्यूमेंट बनाया जाता है जिसको बोलते हैं बिल्स रिसीवेबल,
तो उसको रिकॉर्ड करने के लिए हमें दो और बुक बनाने पड़ेगी जिसका नाम है बिल्स रिसीवेबल बुक एंड बिल्स पेएबल बुक, जिसके लिए हमारे पास एक सेपरेट चैप्टर है वहां पे उसको हम पढ़ेंगे। हियर वी विल डिस्कस अबाउट कैश बुक, सेल्स बुक, परचेस रिटर्न बुक एंड सेल्स रिटर्न बुक एंड जर्नल प्रॉपर की यहाँ पे हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे। तो जैसे मैंने आपको बताया सब्सिडरी बुक्स और कुछ नहीं है पर जो हम जर्नल बनाते थे वो जर्नल ही है, पर जर्नल के अलग अलग डिवीजन में उसको डिवाइड कर दिया है। छोटे बिजनेस होते हैं तो उनके कम ट्रांजेक्शन होते हैं तो वो जर्नल बनाएंगे चलेगा, पर जो बहुत बड़ी कंपनीज है जिनके सिमिलर टाइप के बहुत सारे ट्रांजेक्शन रोज होते हैं, रोज बहुत बार वो लोग परचेस करते हैं, बहुत बार सेल्स होता है, तो ऐसे सिमिलर टाइप के ट्रांजेक्शन के लिए हमें सब्सिडरी बुक्स बनानी होती है। यहाँ पे भी रूल्स तो वही रहेंगे जो हमने डेबिट क्रेडिट के पढ़े हुए हैं। तो हम आगे शिफ्ट हो रहे हैं। तो स्क्रीन पे आप देख पा रहे होंगे सब्सिडरी बुक्स के नाम दिए हुए हैं और उसमें कौन सा ट्रांजेक्शंस रिकॉर्ड होता है। तो वन बाय वन जैसे मैंने अभी बताया फिर से एक बार बता देता हूं। सबसे पहले सब्सिडरी बुक है कैश बुक। कैश बुक में आप कैश वाले ट्रांजेक्शंस लिखोगे, बैंक वाले ट्रांजेक्शंस लिखोगे, मतलब अगर कैश रिसिप्ट है, कैश पेमेंट है, चेक से पेमेंट किया है या तो चेक से पेमेंट रिसीव किया है तो वो कैश बुक में जाएगा। जो ट्रांजेक्शंस में कैश या चेक इन्वॉल्व नहीं है, मतलब क्रेडिट पे हुए है ट्रांजेक्शन, तो वो वाले ट्रांजेक्शन परचेस बुक में या तो सेल्स बुक में जाएंगे। परचेस बुक में हम क्रेडिट परचेस ऑफ गुड्स रिकॉर्ड करेंगे, सेल्स बुक में हम क्रेडिट सेल ऑफ गुड्स रिकॉर्ड करेंगे। देखो यहाँ बहुत क्लियरली बोला है वी हैव टू रिकॉर्ड द क्रेडिट ट्रांजेक्शन इन द परचेस बुक एंड सेल्स बुक, और वो भी कौन सा, गुड्स का ओनली। अगर आप असेट परचेस करोगे तो वो यहाँ पे नहीं आएगा, असेट सेल करोगे तो वो नहीं आएगा, यहाँ पे ओनली एंड ओनली गुड्स अगर परचेस किया है या तो गुड्स सेल किया है तो आएगा। अब जब गुड्स परचेस किया है सेल किया है तो उसमें रिटर्न भी होगा, परचेस किया हुआ माल वापस भी हम देंगे या तो सेल किया हुआ माल वापस आएगा, तो उनके लिए परचेस रिटर्न बुक और सेल्स रिटर्न बुक बनाई जाती है। फिर बिल्स रिसीवेबल और बिल्स पेएबल बुक तब बनता है जब हमने कस्टमर को जो गुड्स सेल किया है और उन्होंने हमारा बिल एक्सेप्ट किया है, मतलब उन्होंने कबूल किया है कि उन्होंने हमारे से गुड्स उधार खरीदा है, तो उसके लिए एक बुक बनता है बिल्स रिसीवेबल एंड बिल्स पेएबल बुक जो हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे। और लास्ट वाला है जर्नल प्रॉपर। जो ट्रांजेक्शन ऊपर की 7 बुक्स में नहीं रिकॉर्ड होते हैं वो सारे के सारे जर्नल प्रॉपर में रिकॉर्ड हो गए। तो इस तरीके से आप देख सकते हो सब्सिडरी बुक्स आर डिवाइडेड इनटू 8 कैटेगरीज। तो चलो आज सबसे पहले हम स्टार्ट कर देते हैं कैश बुक। इसमें हम देखेंगे किस तरीके से कैश बुक बनता है। तो सी कैश बुक इज प्रिपेयर टू रिकॉर्ड ऑल कैश एंड बैंक ट्रांजेक्शंस ऑफ ए बिजनेस। पहले तो आप माइंड में फिक्स कर लो कि कैश बुक में खाली कैश और बैंक के ट्रांजेक्शंस आएंगे, यहां पे कोई भी क्रेडिट ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड नहीं होगा, ये माइंड में आप फिक्स कर लो तो चैप्टर थोड़ा इजी हो जाएगा। अच्छा इसमें क्या रिकॉर्ड होगा, इट रिकॉर्ड्स ऑल कैश रिसीप्ट्स एंड कैश पेमेंट ऑफ अ पर्टिकुलर पीरियड। किसी एक मंथ में या तो किसी 3 मंथ में, मतलब एक फिक्स पीरियड में कितना कैश रिसिप्ट हुआ है, कितना कैश का पेमेंट हुआ है, वो हम कैश बुक में लिखेंगे। अच्छा जब मैं कैश बोल रहा हूं तो फिर वहां पे बैंक वाले ट्रांजेक्शन भी इंक्लूडेड है, चेक इश्यू किया है या तो चेक मिला है तो वो भी इसमें रिकॉर्ड होगा। अच्छा कैश बुक स्टार्ट होगा ओपनिंग कैश बैलेंस से और ओपनिंग बैंक बैलेंस से। उसमें स्टार्टिंग में हमें लिखना पड़ेगा कि हमारे पास ओपनिंग में कितना कैश बैलेंस पड़ा हुआ है, हमारे बैंक में ओपनिंग में कितना बैंक बैलेंस पड़ा हुआ है पर्टिकुलर मंथ में।
सारे ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड कर दोगे तो बाद में आपको पता चलेगा लास्ट में कि आपके पास कितना कितना क्लोजिंग कैश बैलेंस है और बैंक में कितना क्लोजिंग बैंक बैलेंस है। तो स्टार्टिंग होगा ओपनिंग कैश बैलेंस बैंक बैलेंस है और क्लोजिंग का जो आंसर आएगा आपका वो होगा क्लोजिंग कैश और बैंक बैलेंस। ज्यादातर कैश बुक मंथली बेसिस पे बनाया जाता है, हर महीने का ट्रांजेक्शन इसमें रिकॉर्ड होगा और मंथली इसमें बनाया जाएगा। Now if we talk about different types of cash book, then you can see here on the screen, there are three types of cash book. One is a single column cash book, second is double column cash book, and the third one is the three column cash book. So cash book three tarah ka hota hai, single column, double column and three column. We are going to learn all these three types of cash book. So let us begin with single column cash book. अच्छा, single column cash book में होता क्या है? In this cash book, we prepare only and only one column on both side of this book. In this, we prepare only the column of the cash for recording the cash receipt and cash payment. You can see on the screen, format is given of the single column cash book. आप देख सकते हो कैश बुक में डेबिट और क्रेडिट साइड दो साइड दिया हुआ है। ऑन द डेबिट साइड डेट, रिसीप्ट्स ऑफ कैश एंड अमाउंट, दिस अमाउंट इज द अमाउंट ऑफ द कैश रिसीव्ड। सेम कॉलम्स आर गिवन ऑन द राइट हैंड साइड आल्सो, डेट, पेमेंट्स एंड अमाउंट। तो क्रेडिट साइड पे सारे पेमेंट्स लिखने हैं आपको और डेबिट साइड पे सारा रिसिप्ट लिखना है। And this is only the single column cash book. So in this, we will record only the transactions of cash receipt and cash payment. Here we will not record the transactions regarding bank. अगर आपको बैंक वाले ट्रांजेक्शन भी रिकॉर्ड करने हैं तो उसके लिए आपको बनाना पड़ेगा डबल कॉलम कैश बुक, जिसमें ये अमाउंट वाला कॉलम जो है वहां पे दो और कॉलम आ जाएंगे, एक कैश कॉलम आएगा, एक बैंक कॉलम आएगा, जो आगे हम कवर करेंगे। So today we are discussing only this single column cash book. तो फिर से एक बार देख लो, in the single column cash book we record cash receipts and cash payment. Receipts of cash are recorded on the debit side and payment of cash are recorded on the credit side. अब जरा सोचते हैं कि हमें कब कब cash का receipt होता है, थोड़े ट्रांजेक्शन लेके हम सोचते हैं। आप में से कोई मुझे बताएगा कि आपको कैश का रिसिप्ट कब होता है? अगर आप कोई बिजनेस कर रहे हो तो कब आपको कैश मिलेगा? एनीवन प्लीज। जब हम कुछ गुड्स को कैश में सेल करेंगे। वेरी गुड। या फिर ओनर ओनर कुछ कैश लेके आता है एज कैपिटल। वेरी गुड, सही बात है। तो जब आप गुड्स सेल करते हो कैश में तो आपको कैश का रिसिप्ट होगा, सही बात है। इसके अलावा कोई इनकम भी ऐसी हो सकती है कि जो हमें कैश में मिल सकती है, जैसे कि अगर आपके पास कोई प्रॉपर्टी है और आपने उसको रेंट पे दिया है तो आपका जो टेनेंट है आपको रेंट पे करता है मान लो कैश में, तो वो भी यहाँ कैश रिसिप्ट में आ सकता है। तो ऐसे बहुत सारे ट्रांजेक्शन होंगे जहां पे आपको कैश का रिसिप्ट होगा तो वो डेबिट साइड पे जाएगा। अच्छा, कोई ऐसा ट्रांजेक्शन बता सकते हो जिसमें आप पेमेंट करते हो कैश में? एनीवन एल्स? बिजनेस में जैसे ऑफिस क्लीनर हो गए, मतलब कॉफी बॉय हो गया, इनको कुछ कैश में सैलरी दे सकते हैं। एम्प्लॉइज को हमने सैलरी कैश में पे किया, वेजेस कैश में पे किया,
या तो बिजनेस का एक्सपेंस है जो हमने कैश में पे किया है, तो वो यहाँ पे पेमेंट साइड जाएगा। सही बात है। उसी तरीके से आप कैश परचेस भी कर सकते हो। अगर आपने परचेस किया है और कैश में किया है तो आप कैश का पेमेंट करोगे, तो वो भी पेमेंट साइड जा सकता है। तो देख लेते हैं, हम एक एक्सरसाइज लेके समझ लेते हैं कि कैश बुक सिंगल कॉलम वाला किस तरीके से बनता है। तो स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हो एक क्वेश्चन दिया हुआ है आपको, एंटर द फॉलोइंग ट्रांजेक्शन इन मैसर्स मुखर्जी एंड ब्रदर्स सिंगल कॉलम कैश बुक। तो आपको मैसर्स मुखर्जी एंड ब्रदर्स, ये बिजनेस का नाम है, उनके यहाँ पे आपको ट्रांजेक्शंस दिए हुए हैं और बोला है कि सिंगल कॉलम कैश बुक बनाइए। तो पहले तो ये डिसाइड कर लेते हैं कि डेबिट साइड जाएगा कि क्रेडिट साइड पर जाएगा, मतलब रिसिप्ट साइड पे लिखेंगे हम उसको या पेमेंट साइड पे लिखेंगे। देखो बहुत सिंपल चीज है, अगर आपको लगता है कैश रिसीव हुआ है तो डेबिट साइड पे लिखोगे, अगर ट्रांजेक्शन पढ़ के आपको ऐसा लग रहा है कि आपने कैश का पेमेंट किया है तो उसको क्रेडिट साइड पे लिखेंगे, पेमेंट साइड पे लिखेंगे। और अगर बीच में कोई क्रेडिट वाला ट्रांजेक्शन आ जाता है तो उसको हमें इग्नोर करना है, क्योंकि क्रेडिट वाला ट्रांजेक्शन जो है क्रेडिट परचेस है या तो क्रेडिट सेल्स है, तो वो हम अलग से बुक बनाएंगे, परचेस बुक या तो सेल्स बुक, उसमें लिखेंगे, तो उसको यहाँ पे इग्नोर करेंगे हम। हियर वी विल रिकॉर्ड ओनली एंड ओनली द कैश ट्रांजेक्शंस। तो चलो सबसे पहले तो देखते हैं April 1st बैलेंस ऑफ कैश इन हैंड 50,000। तो हमारे पास कैश बैलेंस पड़ा है 50,000, तो ये ओपनिंग कैश बैलेंस है। जैसे मैंने आपको फॉर्मेट बताया, तो ओपनिंग कैश बैलेंस होता है वो डेबिट साइड आप लिखोगे सबसे पहले कि वी हैव 50,000 रुपीज कैश। थर्ड वाला पॉइंट आपको दिया है April 3 का, परचेस गुड्स फॉर कैश। चलो अब आप बताओ ये पेमेंट है कि रिसिप्ट है। परचेज गुड्स फॉर कैश, बोलो पेमेंट हुआ होगा या रिसिप्ट हुआ होगा कैश का? यहाँ पे पेमेंट हुआ, पेमेंट किया है, तो इसको हम पेमेंट साइड लिखेंगे, बराबर है। 7 नंबर में भी आप देख सकते हो परचेज गुड्स, तो यहाँ पे भी पेमेंट हुआ होगा क्योंकि हमने गुड्स परचेज किया है 15,000 का। तो 3rd और 7th पेमेंट वाले केस है, तो वो पेमेंट साइड जाएंगे, क्रेडिट साइड जाएंगे। 10 नंबर वाला ट्रांजेक्शन थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से पढ़ो। सबसे पहले तो ये सोचना है कि हम इसको कैश बुक में लिखेंगे कि नहीं। परचेज गुड्स फ्रॉम, लिखेंगे परचेज गुड्स फ्रॉम गोपी। अच्छा मानसी बताओ बेटा क्यों नहीं लिखोगे? क्रेडिट ट्रांजेक्शन। वेरी गुड वेरी गुड, एक क्रेडिट परचेस है इसलिए नहीं रखा जाएगा, तो उसके लिए हमको रिकॉर्डिंग करना पड़ेगा परचेस बुक में, ये वाला ट्रांजेक्शन परचेस बुक में जाएगा। अच्छा 13 नंबर देखो, 13 और 10 को कंपेयर करोगे, अब मुझे बताओ 13 वाला ट्रांजेक्शन जो है परचेस गुड्स फ्रॉम गोपी फॉर कैश, क्या इसको आप रिकॉर्ड करोगे कैश बुक में? यस रिकॉर्ड करेंगे, क्योंकि यहाँ पे बहुत क्लियरली बोला है गोपी से हमने गुड्स खरीदा पर कैश में खरीदा है, तो एक कैश ट्रांजेक्शन है, तो पर हम लिखेंगे इसको कैश बुक में पेमेंट साइड। सही है। अच्छा 15 नंबर में आपको बताया सोल्ड गुड्स, गुड्स सेल किया तो डेफिनेटली 20,000 का हमको रिसिप्ट हुआ होगा, तो रिसिप्ट साइड जाएगा। आप मुझे 18 नंबर के बारे में बताओ, क्या 18 नंबर वाला ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड करेंगे? नहीं नहीं करोगे, बाय कैश नहीं लिखा है, यानी कि क्रेडिट पे। वेरी गुड, सोल गुड्स टू विश्वकर्मा, नाम दिया हुआ है और हमें नहीं बताया हुआ है कि हमको कैश मिला है, तो डेफिनेटली हम इसको क्रेडिट ट्रांजेक्शन मान के चलेंगे। नेम इज गिवन सो इट इज ए क्रेडिट सेल ऑफ गुड्स, सो इट विल नॉट कम हियर, कैश बुक में तो नहीं आएगा, पर उसके लिए हमें सेल्स बुक बनाना पड़ेगा जहां पे उसका रिकॉर्ड किया जाएगा। वेरी गुड। 20 नंबर कुछ उसी के तरह है, पर आजू बाजू में वर्ड्स भी दिया हुए है कैश वाला, सोल गुड्स टू रघुनंदन फॉर कैश, तो एक कैश ट्रांजेक्शन है, हमने सेल किया है, हमको रिसिप्ट हुआ होगा, तो इसलिए आपने उसको
रिसीप्ट साइड रिकॉर्ड करना है एज कैश सेल्स. 25 नंबर में बोला है रिसीव्ड कमीशन, 5000 रुपीज कमीशन रिसीव हुआ, तो बोलो किस साइड जाएगा, रिसीप्ट या पेमेंट? रिसीप्ट. रिसीप्ट साइड लिखोगे आप उसको. गुड. पेड रेंट 10,000, इसको कहां लिखोगे? क्रेडिट साइड. क्रेडिट साइड मतलब पेमेंट साइड. तो अब हमें पता चल गया है कि कौन सा आइटम रिसीप्ट साइड लिखना है, कौन सा ट्रांजेक्शन पेमेंट साइड लिखना है. अब हम सिंगल कॉलम कैश बुक इस तरीके से बनाएंगे, आप स्क्रीन पे देख सकते हो. आपको मिडल में टाइटल दे देना है कैश बुक, और इस तरीके से कॉलम बनाने हैं डेट, पर्टिकुलर्स, लेजर फोलियो, कैश रुपीस, मतलब ये कैश वाला ट्रांजेक्शन है, इसलिए डेट, पर्टिकुलर्स, लेजर फोलियो एंड कैश. आप सबको पता है कि हम लेजर में सारे अकाउंट्स बनाते हैं, और वहां पे जो नंबर होगा वो यहाँ पे लेजर फोलियो नंबर लिखना होता है. मैंने जर्नल में आपको बताया हुआ है. तो एक छोटा सा कॉलम बना लेना है लेजर फोलियो का. अब वन बाय वन आप देख सकते हो, हमारा जो फर्स्ट ट्रांजेक्शन था स्क्रीन पे आप देख सकते हो, हमारा फर्स्ट ट्रांजेक्शन था बैलेंस इन कैश इन हैंड 50,000. तो ये ओपनिंग बैलेंस है जिसको आप डेबिट साइड बताओगे, 2017 अप्रैल 1st टू बैलेंस ब्रॉट डाउन 50,000. तो बैलेंस ब्रॉट डाउन करके आप डेबिट साइड बता रहे हो 50,000. अच्छा, बाद में थर्ड और सेवन नंबर पे बताया परचेस गुड्स फॉर कैश. परचेस गुड्स 22,000 एंड 15,000 परचेस किया है, तो डेफिनेटली पेमेंट है. तो पेमेंट साइड आपको डेट डालना है, जो भी डेट दिया है, और डेट डाल के आप लिखोगे बाय परचेस 22,000 एंड 15,000. टेन नंबर वाला ट्रांजेक्शन हम रिकॉर्ड नहीं करेंगे. 13 नंबर वाला ट्रांजेक्शन हम रिकॉर्ड करेंगे, परचेस गुड्स फ्रॉम गोपी फॉर कैश. तो 13 नंबर वाला ट्रांजेक्शन आप देख सकते हो पेमेंट साइड लिखा हुआ है बाय परचेस 10,000. तो जितने भी पेमेंट वाले ट्रांजेक्शन है, जैसे हमने क्वेश्चन में देखा परचेस किया हुआ गुड्स ऑन कैश, और एक तो रेंट पेड वाला था ट्रांजेक्शन हमारे पास, 30 नंबर में दिया था रेंट पेड 5,000, तो उसको हमने पेमेंट साइड रिकॉर्ड किया हुआ है. रिसीप्ट साइड की बात करें तो रिसीप्ट साइड आप देख सकते हो 15 और 20 नंबर के ट्रांजेक्शंस रिकॉर्ड हुए हैं टू सेल्स करके, क्योंकि वो हमने सेल किया हुआ था गुड्स 15 को 20,000 में. 18 नंबर का ट्रांजेक्शन हम रिकॉर्ड नहीं करेंगे क्योंकि वो क्रेडिट सेल्स है, और 20 नंबर वाला ट्रांजेक्शन हम रिकॉर्ड करेंगे. तो 15 और 20 नंबर के जो ट्रांजेक्शन है आप देख सकते हो रिसीप्ट साइड पे रिकॉर्ड किए हुए. एक और ट्रांजेक्शन था हमारे पास कमीशन रिसीव्ड 5,000 रुपीज का, तो ये रिसीप्ट साइड आपको बताना है डेट डाल के कमीशन टू कमीशन 5,000. अब क्या करोगे आप लास्ट में, सारे ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड करने के बाद, सारे के सारे ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड हो जाने के बाद आपको
बैलेंस निकालना होगा, तो यहां पे आप देख सकते हो 36,000 रुपीज बैलेंस दिया हुआ है। अच्छा, 36,000 बैलेंस किस तरीके से आया? तो उसके लिए आपको सबसे पहले तो टोटल करना है डेबिट साइड का। तो डेबिट साइड हमारे पास 50,000 रुपीज है, 20,000 रुपीज का सेल्स हुआ वो है, 18,000 का कैश सेल्स किया वो है, कमीशन 5,000 मिला, मतलब कुल मिला के हमारे पास टोटल बन रहा है 93,000। ये जो हायर साइड का टोटल है वो दोनों साइड आपको लिख देना है, 93,000 टोटल आप दोनों साइड लिख दोगे। इसको बड़ा ध्यान से समझना, आपको देखना है कि डेबिट साइड टोटल ज्यादा है या क्रेडिट साइड। जरूरी नहीं है कि ऑलवेज डेबिट साइड ही टोटल ज्यादा होगा, क्रेडिट साइड भी हो सकता है। सारा टोटल चेक करने के बाद आपको डिसाइड करना है कि किस साइड का टोटल ज्यादा है। तो यहाँ पे हमारे क्वेश्चन में डेबिट साइड का टोटल ज्यादा है 93,000, दोनों साइड हायर टोटल लिख देना है। फिर आप क्या करोगे, क्रेडिट साइड जो 93,000 टोटल लिखा है उसमें से ये सारी की सारी अमाउंट माइनस करोगे। अगर आपके पास कैलकुलेटर है तो आप कर सकते हो, 93,000 में से 22 माइनस करो, ये सारे पेमेंट माइनस कर दो, 15,000, 10,000 और रेंट, ये सारे के सारे पेमेंट हम माइनस कर देंगे। तो यहाँ पे जो सारे पेमेंट्स बताए हुए हैं आपको, ये सारे पेमेंट्स आपको माइनस कर देने हैं टोटल में से। तो 93,000 में से ये सारे पेमेंट माइनस कर देंगे, जो मैं यहाँ देख रहा हूं कि कुल मिला के हो रहा है 57,000 हो रहा है। ये जो सर्कल किया है मैंने, 57,000 का टोटल हो रहा है। 93,000 में से 57,000 माइनस करोगे आप तो बाकी बचेगा 36,000, जो आपका क्लोजिंग कैश बैलेंस है। लास्ट डेट डालना है अप्रैल 30 और लिख देना है बाय बैलेंस कैरिड डाउन 36,000। तो इस तरीके से सिंगल कॉलम कैश बुक बन रहा है। अच्छा, आप में से किसी को कोई डाउट हो तो आप मुझे पूछ सकते हो। अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझे पूछ सकते हो इसमें किस तरीके से किया हो। एनीवन इज हैविंग एनी डाउट? ओके, तो आई होप आप सबको समझ में आ चुका है कि क्या यहाँ पे मैं बताना चाह रहा हूं। तो मैं फिर से एक बार बता दूं, हम बात कर रहे थे कैशबुक की। कैशबुक में हम कैश और बैंक के ट्रांजेक्शंस लिखते हैं। हमारे पास थ्री टाइप्स का कैशबुक होता है, सिंगल कॉलम, डबल कॉलम एंड थ्री कॉलम। सिंगल कॉलम कैशबुक में ओनली एंड ओनली कैश ट्रांजेक्शंस भी रिकॉर्ड। डबल कॉलम कैशबुक में हम कैश और बैंक दोनों को लेंगे और डिस्काउंट भी आ सकता है, डिस्काउंट रिसीव्ड या तो डिस्काउंट पेड। और थ्री कॉलम कैशबुक में हम कैश वाले ट्रांजेक्शन, बैंक वाले ट्रांजेक्शन और डिस्काउंट वाले ट्रांजेक्शन, तीनों तरह के ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड करते हैं। सिंगल कॉलम कैशबुक मैंने आपको बताया, जिसका फॉर्मेट आप देख सकते हो नीचे, जिसमें खाली एक ही कॉलम लिया है अमाउंट में, कैश कॉलम। बाद में आपको मैंने एक्सरसाइज बताया जिसमें मैंने आपको पहले डिसाइड करवाया कि कहां कौन सी आइटम रिसीव्ड साइड जाएगी, कौन सी आइटम पेमेंट साइड जाएगा, और फिर हमने इस तरीके से कैशबुक बनाया। अब हम बात करते हैं डबल कॉलम कैशबुक की। स्क्रीन के ऊपर आपको दिख रहा होगा डबल कॉलम कैशबुक। देखो, डबल कॉलम कैशबुक मतलब दो कॉलम हो गए। अब कौन से दो हो गए तो वो डिपेंड करता है ट्रांजेक्शन पे कि कौन से ट्रांजेक्शन आपको दिए हुए हैं। कैश ट्रांजेक्शन है तो कैश का कॉलम बनेगा, बैंक ट्रांजेक्शन है तो बैंक का कॉलम बनेगा, और डिस्काउंट का ट्रांजेक्शन। क्वेश्चन में आपको बताया होगा कि डबल कॉलम में आपको कौन सा वाला बनाना है, कैश और बैंक लेना है, कैश और डिस्काउंट लेना है,
या बैंक और डिस्काउंट देना है। थ्री कैटेगरी पॉसिबल है, कैश एंड बैंक, कैश एंड डिस्काउंट, या तो बैंक एंड डिस्काउंट। तो इस तरीके से डबल डबल कॉलम कैश बुक, अ टू कॉलम कैश बुक इज वन इन विच देर आर टू कॉलम ऑन ईच साइड, वन इज कैश एंड सेकंड इज बैंक। पर मैंने जैसे आपको बनाया, कैश और डिस्काउंट भी हो सकता है, बैंक और डिस्काउंट भी हो सकता है। When a trader keeps a bank account, it becomes necessary to record the amount deposited into bank and withdraw from it. So it prepares double column cash book. तो cash book में आपको यहाँ पे columns दिख रहे होंगे, date लिखा हुआ है, receipts लिखा हुआ है, और देखो amount का column दो हिस्सों में divide कर दिया है, एक तो cash rupees और दूसरा bank rupees। column वही है, खाली एक कॉलम बढ़ गया बैंक वाला। पेमेंट साइड आप देख सकते हो, डेट, पेमेंट्स, कैश एंड बैंक। चलो कॉलम समझ में आ रहा है आपको? Yes. ओके, अब आपको एक क्वेश्चन दिया हुआ है और मैं अभी वन बाय वन ट्रांजेक्शन भी लेता जाऊंगा और उसका सॉल्यूशन भी आपको बताता जाऊंगा ताकि आपको इजी रहे। तो नेक्स्ट स्लाइड में आप देख सकते हो सॉल्यूशन दिया हुआ है कैश बुक का, जिसमें आपको डेट, पर्टिकुलर्स, लेजर फोलियो, कैश और बैंक, जैसे दो ट्रांजेक्शन दिए हुए हैं, दो कॉलम्स दिए हुए हैं, डेट, पर्टिकुलर्स, लेजर फोलियो, कैश एंड बैंक। बैंक के सारे ट्रांजेक्शन बैंक में लिखेंगे, कैश वाले ट्रांजेक्शन कैश में लिखेंगे। तो आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा। अब यहाँ पे दो चीजें डिसाइड करनी पड़ेगी कि कौन सा कैश वाला ट्रांजेक्शन है, कौन सा बैंक वाला है, रिसिप्ट है या पेमेंट है, कैश रिसिप्ट है या बैंक से रिसिप्ट है, मतलब चेक से रिसिप्ट है, कैश पेमेंट है या चेक से पेमेंट है। थोड़ी सी भी गलती कर दोगे, कैश वाला बैंक में लिख दोगे, बैंक वाला कैश में लिख दोगे, तो आपका आंसर सही नहीं आएगा। तो यहां पे थोड़ा आपको ध्यान रखना है, जैसे मैंने आपको बताया कि ओपनिंग बैलेंस होगा उसमें, तो यहाँ पे सॉल्यूशन में आप देख सकते हो सबसे पहले आपको दिया है March 1st बैलेंस ब्रॉट डाउन, कैश में लिखा है 2710, बैंक में लिखा है 27500। तो क्वेश्चन में आप देख लो, क्वेश्चन में आप देख सकते हो March 1st लिखा हुआ है कैश इन हैंड 2710 एंड कैश एट बैंक 27500। तो ये ओपनिंग कैश बैलेंस है और ओपनिंग बैंक बैलेंस। ओपनिंग कैश बैलेंस और ओपनिंग बैंक बैलेंस जो आपको क्वेश्चन में यहाँ पे दिया हुआ है, तो वो आपको डेबिट साइड बताना है। तो डेबिट साइड आप देख सकते हो बैलेंस ब्रॉट डाउन बताया हुआ है 2710 एंड 27500 इन द बैंक कॉलम। सबसे पहले ओपनिंग बैलेंस लिखना होता है, अब वन बाय वन हम डिसाइड करेंगे। तो क्वेश्चन हम फिर से देख रहे हैं। चलो सबसे पहले तो हम डिसीजन ये लेते हैं कि कौन सी आइटम रिसिप्ट साइड जाएगी, कौन सी आइटम पेमेंट साइड जाएगी। थर्ड नंबर की डेट को दिया है March 3, रिसीव्ड फ्रॉम सौरभ 3500, सौरभ से 3500 मिला, तो रिसीप्ट साइड जाएगा। अब आप यहां पे ऐसा मत सोचना सर नाम दिया है तो नहीं आएगा, नहीं ऐसा नहीं सोचना है, वो तो परचेस और सेल्स में सोचना है। यहां हमको रिसीव हुआ है तो रिसीप्ट साइड जाएगा। सोल गुड्स फॉर कैश, अब गुड्स सेल किया तो रिसिप्ट ही होगा, तो रिसिप्ट साइड आप लिखोगे उसको। पेड रेंट बाय चेक, चेक से आपने पेमेंट किया
तो पेमेंट साइड जाएगा और बैंक के कॉलम में जाएगा। ऊपर वाला जो है रिसिप्ट वाला, वो आप लिखोगे रिसिप्ट साइड और कैश के कॉलम में लिखोगे। उसके ऊपर वाला भी जो है वो आप देख सकते हो रिसिप्ट साइड लिखोगे पर कैश के कॉलम में लिखोगे। जबकि सेवन नंबर का ट्रांजेक्शन है, पेमेंट साइड बैंक के कॉलम में जाएगा क्योंकि चेक से पेमेंट किया है। पेड सोहन बाय चेक, सोहन को हमने चेक से पेमेंट किया, तो पेमेंट साइड आप लिखोगे पर बैंक वाले कॉलम में लिखोगे क्योंकि चेक से पेमेंट हुआ है। बॉट गुड्स फॉर कैश, आपने गुड्स खरीदा है तो डेफिनेटली पेमेंट किया है पर कैश वाले कॉलम में आप लिखोगे क्योंकि आपने गुड्स खरीदा तो पेमेंट किया, बट पेमेंट इज डन बाय द कैश, सो पेमेंट साइड कैश वाले कॉलम में जाएगा। पेड स्टेशनरी फॉर कैश, स्टेशनरी का एक्सपेंस आपने पे किया है तो पेमेंट साइड तो जाएगा ही बट कैश वाले कॉलम में जाएगा। समझ में आ रहा है आप लोगों को? ओके, नेक्स्ट आपको दिया है ड्रू फ्रॉम बैंक फॉर ऑफिस यूज, ऑफिस यूज के लिए बैंक से आपने पैसा निकाला। अब ये ट्रांजेक्शन मैं बाद में बता रहा हूं क्योंकि उसमें मुझे दो इफेक्ट बतानी है तो मैं बाद में ले रहा हूं आपको। 15 नंबर में आप देखो रिसीव्ड चेक फ्रॉम सुरेंद्र एंड सेंड इनटू बैंक, सुरेंद्र से हमको चेक मिला और उसको बैंक में हमने रिकॉर्ड किया, मतलब ये हमारे पास रिसिप्ट हुआ है, एक तरह का रिसिप्ट हुआ है बैंक के कॉलम में। पेड एडवर्टाइजमेंट, एडवर्टाइजमेंट का पेमेंट किया तो डेफिनेटली पेमेंट साइड जाएगा, कुछ बोला नहीं तो कैश में ही किया होगा। इश्यूड चेक इन फेवर ऑफ नाथ ब्रदर्स, इश्यूड मतलब देना, आपने किसी को चेक इश्यू किया है। अब जब आप किसी को चेक इश्यू करते हो मतलब पेमेंट कर रहे हो। कैश सेल्स, कैश सेल्स किया है, सेल्स करोगे तो कैश का रिसिप्ट होगा और कैश वाले कॉलम में लिखना पड़ेगा। पेड इनटू बैंक, बैंक में आपने पैसा जमा करवाया तो बैंक के कॉलम में जाएगा रिसिप्ट साइड। और दूसरा इंपॉर्टेंट, आपने कैश पे किया है तो आपके बिजनेस से कैश भी गया तो पेमेंट साइड जाएगा कैश के कॉलम में, दो जगह पे जाएगा क्योंकि बिजनेस का कैश आपने बैंक में जमा करवा दिया तो बैंक को मिला है तो बैंक में रिसिप्ट साइड, कैश से गया है तो कैश में पेमेंट साइड। रिसीव्ड चेक फ्रॉम विनोद एंड सेंड इनटू बैंक, विनोद से हमें चेक मिला और बैंक में हमने रख दिया तो रिसिप्ट साइड बैंक में लिखोगे। बॉट स्कूटर एंड पेड फॉर द सेम बाय चेक, स्कूटर खरीदा और उसका पेमेंट चेक से किया तो पेमेंट साइड तो है चेक से किया इसलिए बैंक के कॉलम में लिखना है।